ये देखिए भाई मेरे पीछे पीछे, जब तक उसको कुछ खाने को नहीं दूंगा तब तक मेरे पीछे पीछे आएगी। देखो अब उसको। दोस्तों एक जानवर एक प्यार मांग आजा, उम्मीद रखता है आपसे कुछ न कि इस इंसान से कुछ ना कुछ मिलेगा मुझे, इसलिए आपके पास आता है वो। अब इसको कुछ मैंने खाने को दे दिया है, ये देखिए 2 मट्टी दे दी मैंने, अब खाकर चली जाएगी, मेरा पीछा छोड़ देगी। एक इंसान प्यार मांगता है, उम्मीद रखता है कि इस इंसान से